Hello students, myself Rakesh Mishra. As you all know, our unit 7, that is genetics and evolution, regarding the chapter 5, that is principle of inheritance and variation, is going on. And in the series of that chapter, you have learned the terminology in part 1, part 2. And this is ongoing terminology, because terminology related to genetics is very important. Without terminology and without key concepts, you don't know whatever the important concept regarding the principle of genetics and their mechanism to inheritance. So one by one I will describe you whatever the important terminology. In part first, you have learned the different concepts regarding the progeny, that is F1, F2 and P1, P2, that is the parental generation and the filial generation. According to genetics, the offspring and their generation is known as the filial generation. The first filial generation, second filial generation regarding the F1, F2, F3 and parental generation are only single, that is P. In the next generation, if the parents are involved and their offspring, then the P2, P3 and so on. So in the first lecture, you have learned the different kinds of terminology related to the overall lesson and their descriptions. Also, the basic key terminology regarding the parents, offspring and many more. In the second video, you have learned the concepts of genes, genetics, genomes and their discovery. This is the part third video of terminology, in which you will learn the concept that I mentioned over the board. It may include the genetics, the genotype, phenotype, the allele, dominant allele, recessive alleles, homozygous allele, heterozygous allele. One by one I will describe whatever the important concept regarding that, because important concept and terminology is essential before understanding the concepts of mechanism. So let me begin the chapter, let me begin the terminology. Here the genetics, all about genetics is over in previous video lecture. You have learned the branch of biology that deals with the study of principle of inheritance and variation, and the activity of genes is known as genetics. The father of genetics, Gregor John Mendel. Genotype, phenotype and genotype, that is very essential to know whatever the phenotype and genotype. Keep in mind, phenotype, the visible characters that you often known as the traits, is known as the phenotype. Suppose that this is the tar, color is blue, and suppose that it is the human being, it is not a phenotypic character, it is look like human being. So the color that you predict by observation is the phenotypic traits. Means everything that you can see your naked eye, everything that you can observe in the particular person are often known as the phenotypic traits. So these are the phenotypic traits. Phenotypic traits. कोई भी चीज जो आंख से किसी को देख सकते हैं, ऑब्जर्व कर सकते हैं, वो फिनोटिपिक ट्रैट्स होता है. ठीक है, फिनोटाइप एक पर्टिकुलर प्रॉपर्टी जो होती है किसी पर्सन की या किसी भी इंडिविजुअल की. फॉर एग्जांपल, आप क्या क्या ऑब्जर्व कर सकते हैं किसी पर्सन को या किसी इंडिविजुअल को देख करके, उसके कलर को, शेप को, साइज, उसके बॉडी पॉस्चर, बॉडी पोस्चर, बहुत कुछ देख सकते हैं, देख के ऑब्जर्व कर सकते हैं. जो आप नेकेड आई से किसी को ऑब्जर्व कर सकते हैं देख करके, वो होता है फिनोटाइप. ठीक है, अब जैसे कोई टाल है, टाल, ठीक है, तो उसके कंपेयर में कोई ड्वार्फ होगा तभी हम टाल बोलेंगे. इसका मतलब एक ही इंडिविजुअल, एक ही पॉपुलेशन में हमको कुछ टाल मिलते हैं, कुछ ड्वार्फ मिलते हैं, कुछ टाल मिलते हैं, कुछ ड्वार्फ. ठीक है, तो इसको आप मान लीजिए टाल और इसको मान लीजिए द्वार. क्लियर है? अब दिमाग में कभी ये आया कि एक ही पॉपुलेशन में, ह्यूमन ये भी है, ह्यूमन वो भी है, एक ही पॉपुलेशन में कोई टाल कैसे हो जाता है? मैंने बताया इसके पीछे की प्रिंसिपल, इसके पीछे की कहानी है, उसके जीन से, और जीन के बारे में आपको पता है कि इसके बॉडी में क्या है, इसके बॉडी में सेल है और सेल में न्यूक्लियस है. ठीक है, न्यूक्लियस में क्या है, क्रोमोसोम, और क्रोमोसोम में क्या है, उसका डीएनए. ठीक है, क्रोमोसोम में उसका डीएनए, और डीएनए के छोटे छोटे सेगमेंट में, ऐसे छोटे छोटे सेगमेंट में इसके टालमेस की मिस्ट्री छुपी हुई है. और सेम थिंग्स इसका भी है,
कि इसके बॉडी में सेल है, सेल में न्यूक्लियस है, न्यूक्लियस में क्रोमोसोम है, क्रोमोसोम में भी क्रोमेटिन थ्रेड्स है, थ्रेड्स में डीएनए है और डीएनए के छोटे छोटे सेगमेंट में इसकी ड्वार्फनिस केमिस्ट्री छिपी हुई है। यानी कि आप जिन चीजों को देख सकते हैं वो फिनोटिपिक ट्रेड्स है, फिनोटिपिक उसका प्रॉपर्टीज है, फिनोटिपिक कैरेक्टर्स है, लेकिन उस फिनोटिपिक कैरेक्टर्स के लिए रिस्पॉन्सिबल जो जीन है वो नहीं देख सकते, उसको हम इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप से भी नहीं देख सकते, क्योंकि वो डीएनए देख सकते हैं, जीन्स को भी देख सकते हैं, लेकिन इंडिविजुअली अगर हम पार्टिकुलर हम असाइन करें किसी भी पार्टिकुलर जेनेटिक सेगमेंट को, तो हम ये पाएंगे कि यही जीन रिस्पॉन्सिबल है टालनेस के लिए, यानी उसको असाइन कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल, आप पानी, वाटर का फार्मूला सबको पता है H2O, क्या कोई पानी में H2O लिखा हुआ देखा है? आयरन Fe सबको पता है, क्या कोई आयरन Fe ऑलरेडी लिखा रहता है? नहीं लिखा रहता। मैं होमो सेपियंस हूं, मेरे पे कहीं लिखा है? नहीं लिखा है। सिमिलरली जीन्स पे कहीं नहीं लिखा है कि टॉल है, उसको देख नहीं सकते, माइक्रोस्कोप से भी नहीं देख सकते, कैसे भी लेना, टालनेस का कैरेक्टर्स आप नहीं देख सकते। ऐसे ही कुछ हाइपोथेटिकल टर्म है जिसको हम प्रैक्टिकल अगर कॉपी पे लेकर के उसके टालनेस के कैरेक्टर्स को या डॉर्फनेस के कैरेक्टर्स को लेकर के हम कोई प्रिंसिपल लिखने जा रहे हैं, कोई थियरी लिखने जा रहे हैं, तो क्या मुंह से कौन सा लेटर यूज करेंगे? ये लेटर ही पार्टिकुलर जो है ट्रेड्स के लिए, पार्टिकुलर फिनोटिपिक ट्रेड्स के लिए जो लेटर हम यूज करते हैं ना, अल्फाबेट लेटर, वही होता है जीनोटाइप। इट मींस अल्फाबेटिकल रिप्रेजेंटेशन फॉर द स्पेसिफिक ट्रेड्स, अल्फाबेटिकल रिप्रेजेंटेशन फॉर द स्पेसिफिक ट्रेड्स, दैट इज नोन एज द जीनोटाइप, एंड दैट अल्फाबेटिकल रिप्रेजेंटेशन इज रिलेटेड टू द जीन्स। सो सपोज दैट the gene for tall characters is T, that may be the capital T or small T. So here the capital T for tall, so here we can see that the genes for tallness is related to the particular genetic segment, particular the DNA segments. So this is the alphabet letter, alphabet, alphabetical representation for the phenotypic traits of tallness characters. This is known as the genotype. Actually, the single gene and genes are always found in pairs. क्यों? ध्यान से सुनिए। इधर एक सेगमेंट में कैपिटल टी कर दिया, उधर भी कुछ हमको करना पड़ेगा, एक कैपिटल टी कर दिया, यानी कि जीन्स हमेशा पेयर में होते हैं। एक जीन, हाफ जीन जो है हमेशा किस में होता है? वो गैमेट्स में होता है। बॉडी में मेन जो जीन होता है वो हमेशा पेयर में होगा, क्लियर है ना? सिमिलरली इसके ये जो जीन होगा इसके डीएनए में, ये इसका डीएनए है और ये इसका सेगमेंट है, स्मॉल टी स्मॉल टी। तो ये स्मॉल टी जो दिख रहा है ना, स्मॉल टी ये इसके लिए रिस्पॉन्सिबल है, और ये कैपिटल टी दिख रहा है तो इसके टालनेस के लिए रिस्पॉन्सिबल। ये मैं मुंह से कैपिटल टी बोल दिया, अल्फाबेटिकल रिप्रेजेंटेशन फॉर द जीन्स, फॉर द जीन्स पेयर। जब जीन में रहेगा सिंगल रहेगा, ध्यान से सुनो, जब ये सिंगल जीन रहेगा ये इसको जीन बोल सकते हैं, लेकिन अगर ये पेयर में रहेगा कैपिटल टी तो इसको बोलेंगे जीनोटाइप, ठीक है? तो क्या लिखेंगे? व्हेन जीन्स आर इन पेयर एंड रिप्रेजेंटेड बाय अल्फाबेटिकल लेटर्स द स्पेसिफिक फॉर द स्पेसिफिक ट्रेड्स दैट इज नोन एज द जीनोटाइप। सो यू कैन राइट द whatever the definition for genotype, इसको जगह नहीं मुंह से मैं बोल दे रहा हूँ, नोट कर लो, या फिर इसको मैं इरेज कर दे रहा हूँ, इसका स्क्रीन शॉट ले लीजिए, मैं इसको इरेज कर दे रहा हूँ, ठीक है? फिर मैं genotype का डिफिनेशन लिख दे रहा हूँ ताकि आपको प्रॉब्लम क्लियर हो जाए, क्लियर है ना? इसका स्क्रीन शॉट आप बैक करके ले लीजिएगा। अब genotype के लिए और phenotype के लिए दोनों के लिए मैं अलग अलग डिफिनेशन यहाँ पर ले रहा हूँ। पहले तो genotype टाइप के लिए पहले तो हम लिखेंगे अल्फाबेटिकल रिप्रेजेंटेशन ऑफ जेनेटिक पेयर, अल्फाबेटिकल रिप्रेजेंटेशन ऑफ जेनेटिक पेयर फॉर पार्टिकुलर ट्रेड्स कॉल्ड जीनोटाइप। एग्जाम्पल
fertile. Capital T small t. आपको पता है सिंगल जीन, ये जब लॉ पढ़ाएंगे मेंडल का तो उसमें क्लियर हो जाएगा कि एक ही जीन जो है, जीन तो हमेशा पेयर में होते हैं, इसलिए अगर मेन बॉडी को रिप्रेजेंट करना हो आपको तो सिर्फ कैपिटल टी लिख करके आप काम नहीं चला सकते. आपको क्या लिखना पड़ेगा, इंडिविजुअली उसके जेनेटिक पेयर को लिखना पड़ेगा, दूसरा वाला भी असाइन करना पड़ेगा. चाहे वो कैपिटल टी लिखिए चाहे स्मॉल टी, लेकिन टी के साथ हमेशा टी का ही पेयर रहता है बॉडी में. क्लियर ना, जब कैपिटल टी होगा तो उसके साथ स्मॉल टी होगा. ऐसा नहीं कि ड्वार्फ के लिए डी यूज कर देंगे, ऐसा नहीं. ठीक है, इसके लिए कुछ कंडीशन होता है जिसको आप नोट कर लीजिए. इट इज नेसेसरी टू राइट द सिमिलर अल्फाबेट whether the small or capital, small or capital, for specific traits in pairs. It is necessary to write the similar alphabets, small or capital, for specific traits in pairs. इसका मतलब क्या होगा, हमेशा ये necessary होता है, ये condition होता है कि जब आप genes को pair में लिखें तो पहले वाले genes को अगर capital T लग रहे हैं तो दूसरे वाले genes को capital small कुछ भी लिखें कोई मतलब नहीं. यानी कि पहला वाला T है तो दूसरा वाला T रहेगा. दोनों capital हो सकते हैं, दोनों small हो सकते हैं, एक capital हो सकता है, एक small हो सकता है. ठीक है, तो ये क्या हो जाएगा, small T भी हो सकता है. ये सब क्या है, ये टाल के लिए है और ये ड्वार्फ के लिए है, और ये स्पेशली किसके लिए है, हाइट के लिए. ये सब किसके लिए है, हाइट के लिए. जैसे अगर आपको किसी पर्सन का टाल जानना है, हाइट जानना है, यानी पर्सन टाल है कि ड्वार्फ है, अगर मुझसे जानना है तो ये इंडिविजुअली पूछ सकते हो उसकी हाइट क्या होगी, तो बता देंगे हाइट जो टाल है या ड्वार्फ. एक टर्म अगर टाल और ड्वार्फ के लिए यूज करते तो हाइट है और उसका फिनोटाइपिक कैरेक्टर है. ठीक है, तो ये हमारा हो गया किसका, जीरो टाइप का. ठीक है, ऐसे ही आप जो है किसी का भी लिख सकते हैं. कोई रेड है तो कैपिटल आर या स्मॉल आर हो सकता है, डिपेंड करता है कोई डोमिनेंट है कि रिसेसिव है. इसका कॉन्सेप्ट सब इसमें पढ़ेंगे जब डोमिनेंट और रिसेसिव समझाएंगे. ठीक है, कलर के लिए जो भी कलर आप मुझसे बोल दे रहे हैं, जैसे येलो बोल रहे हैं तो वाई यूज कर सकते हैं, ग्रीन बोल रहे हैं तो जी यूज कर सकते हैं. रिस्पेक्ट ये देना है कि हमको डोमिनेंट और रिसेसिव को केयर ऑफ करना है जो हमको नेक्स्ट पढ़ना है. अभी तो आप सिर्फ यही पढ़ रहे हैं कि जीनोटाइप क्या होता है, तो आई थिंक जीनोटाइप का कॉन्सेप्ट आपको क्लियर हो गया होगा. अब आते हैं नेक्स्ट फिनोटाइप के कॉन्सेप्ट पे. फिनोटाइप का कॉन्सेप्ट यहां पे मैं आपको क्लियर कर दे रहा हूं. लिसन, ध्यान से. फिनोटाइप क्या होता है, द फिजिकल अपीयरेंस और विजिबल traits of living being, called phenotypic traits. Example क्या लिखना है, example height. ठीक है, weight, size, color, etc. color of individual लिख लेना आगे, of individual, of living individual. यानी इसमें tall particular लिख सकते हैं तो phenotypic traits है, लेकिन tall और dwarf को assign करने वाला word height होता है. weight, thin और fat को assign करने वाला weight. साइज, बिग और स्मॉल को असाइन करने वाला जो एक सिंगुलर वर्ड होता है वो साइज होता है. येलो, ब्लू, व्हाइट, इन सबको असाइन करने वाला जो एक सिंगल वर्ड होता है वो कलर होता है. ऐसे आप ऐसे वर्ड को चुनिए जो जिसमें बहुत सारे प्रॉपर्टीज असाइन हो लेकिन एक ही वर्ड पार्टिकुलर कैरेक्टर्स के लिए वो शो करता हो. इट मीन्स ये सब क्या है, एडजेक्टिव वर्ड्स है. ठीक है, तो अब ये हमारा ओवरऑल आई थिंक फिनोटाइपिक ट्रेट्स और जीनोटाइपिक ट्रेट्स आपको समझ में आ गए होंगे. ठीक है, फिनोटाइपिक फिनोटाइप, जीनोटाइपिक जीनोटाइप,
जीनोटाइप अगर जानना है तो जेनेटिक जीन्स जब पेयर में आ जाते हैं तो उसको जीनोटाइप बोलते हैं, क्लियर है ना। और जीन जब सिंगल रहेगा तो जीन है, लेकिन जब जीन जो ही पेयर में होगा, बॉडी में आएगा, पेयर में होगा, तो उसको जीनोटाइप बोलेंगे। और वो जिस किसी भी ट्रैट्स के लिए, आप जानते हैं कि जितने भी हमारे बॉडी में डीएनए, जितने भी हमारे जीन्स हैं, वो किसी न किसी ट्रैट्स के लिए रिस्पॉन्सिबल है। कोई बॉडी कलर के लिए रिस्पॉन्सिबल है, तो कोई हैंड के, कोई लेग के, कोई आई के, कोई माउथ के, कोई ईयर के, कोई हार्मोन्स के, कोई एंजाइम का, मतलब जितने भी जीन है वो किसी न किसी प्रोटीन बनाने के काम में बिजी है। जीन्स फैट नहीं सिंथेसाइज करता है, जीन्स कार्बोहाइड्रेट नहीं सिंथेसाइज करता है, जीन्स जो है क्या सिंथेसाइज करता है, प्रोटीन सिंथेसाइज करता है। और प्रोटीन से एसोसिएटेड हमारे बॉडी में मैक्सिमम पार्ट्स है, जैसे हमारे पूरे का पूरा बॉडी ही प्रोटीन है, ठीक है। हार्मोन्स प्रोटीन होते हैं, एंजाइम प्रोटीन होते हैं, क्लियर है ना। तो हमारे बॉडी में जितने भी प्रोटीनस एक्टिविटी है वो सब में जीन इन्वॉल्व है। प्रोटीन अगर सिंथेसिस ना हो तो हमारी बॉडी जाइगोट की जाइगोट रह जाएगी, हम इतने बड़े इतने अच्छे हाइट के कभी नहीं हो पाएंगे, क्लियर है ना। तो ये आपका फिनोटिपिक ट्रैट्स क्लियर हो गया, फिजिकल अपीयरेंस और विजिबल ट्रैट्स ऑफ लिविंग बीइंग कॉल्ड फिनोटिपिक ट्रैट्स, एग्जांपल हाइट, वेट, साइज, कलर ऑफ लिविंग इंडिविजुअल, लिख लेना कॉपी में। अब आते हैं एलील, एलील बहुत इंपॉर्टेंट है, एलील और एलीलोमॉर्फ्स, इसकी ये टर्मिनोलॉजी बैटसन और सैंडर्स नाम के साइंटिस्ट ने दिया था। किसने दिया था? बैटसन और सैंडर्स, बैटसन एंड सैंडर्स 1902, बैटसन एंड सैंडर्स 1902। बैटसन का नाम एसोसिएट होता है जेनेटिक्स टर्म्स से, जेनेटिक्स टर्म्स उन्होंने दिया था, जेनेटिक्स फादर ऑफ जेनेटिक्स भले ही जो है ग्रेगर जॉन मेंडल को बोला जाता है, लेकिन जेनेटिक्स वर्ड जो है बैटसन ने दिया था, विलियम बैटसन। इसको मैंने पार्ट टू वीडियो जेनेटिक्स टर्मिनोलॉजी में इसको बताया था, ठीक है ना। बैटसन सैंडर्स ने क्या दिया था? एलील और एलीलोमॉर्फ्स। अब समझे एलील और एलीलोमॉर्फ्स क्या होता है, दोनों को मैं समझा देना है, ठीक है। डिफरेंट फॉर्म ऑफ जीन्स फॉर स्पेसिफिक ट्रेड्स कॉल्ड एलील एंड एलील का कॉन्सेप्ट अभी समझे, ठीक है। अभी सिर्फ आप एलील के कॉन्सेप्ट को समझें, जैसे अभी समझे बहुत इंपॉर्टेंट है एलील, लिसन। जैसे फॉर हाइट, हाइट के लिए पॉसिबल जीन पेयर कितने हो सकते हैं, हाइट के लिए पॉसिबल जीन का पेयर कितना हो सकता है, ये हो सकता है टाल हो सकता है, ठीक है। कैपिटल टी, कैपिटल टी हो सकते हैं, कैपिटल टी स्मॉल टी भी तो हो सकता है, स्मॉल टी हो सकता है, ठीक है। ये इससे ज्यादा नहीं बनेगा, या तो दोनों कैपिटल हो, या तो एक कैपिटल हो एक स्मॉल हो, या फिर दोनों स्मॉल हो। अब की कोई जो है साइज की मैं बात करूं, कोई बिग है और स्मॉल है, तो बिग के लिए मैं कैपिटल बी यूज करूं, स्मॉल के ऐसे नहीं यूज करेंगे। जीनोटाइप के लिए रूल में मैंने बताया था कि हमेशा सिमिलर कैरेक्टर्स लेना है, ठीक है। तो अगर कैपिटल बी एक बार असाइन कर दिया तो स्मॉल के लिए स्मॉल बी, स्मॉल के लिए स्मॉल बी यूज होगा, यानी कि फॉर साइज ये क्या हो सकता है, कैपिटल बी, कैपिटल बी स्मॉल बी, स्मॉल बी स्मॉल बी, ठीक है। फॉर कलर, ठीक है। फॉर कलर, अब यहां पे मैं कुछ कलर यहां पे साइन कर दे रहा हूं, अगर किसी का येलो कलर है और वो रिसेसिव है, और रेड कलर है और वो डोमिनेंट है, तो क्या होगा, यहां पे क्या हो जाएगा, कैपिटल आर स्मॉल आर स्मॉल आर, ठीक है। यानी कि ये क्या होंगे, ये रेड होंगे, ये भी रेड होगा क्योंकि एक ही जीन इनफ होता है, और ये येलो होगा, ठीक है। हालांकि पी के केस में ऐसा नहीं है, आगे हम बताएंगे, ये तो एग्जांपल मैं दे रहा हूं। तो हमको क्या मिला कि ट्रैट्स एक ही है, ट्रैट्स हाइट के लिए, लेकिन जीन के पेयर जो है ये क्या हो गए, बहुत सारे हो गए, तीन पेयर बन गया। ये क्या है, साइज माने ट्रैट्स एक ही है लेकिन जीन का पेयर तीन बन गया, कलर जो है एक ही है लेकिन जीन का पेयर कितना बन गया, तीन बन गया। तो यहां पे क्या हो गया,
ये सब जो है, ये जितने भी दिख रहे हैं ये सब क्या है, एलील है। ये सब क्या है, एलील है। क्लियर है ना। एलील मीन्स क्या होता है, डिफरेंट फॉर्म ऑफ जीन्स फॉर स्पेसिफिक ट्रेट्स कॉल्ड एलील्स। तो ये सब क्या हो गए, एलील। क्लियर है ना, ये डिफरेंट फॉर्म हो गए जीन्स की, कैपिटल टी स्मॉल टी, ये सब डिफरेंट फॉर्म हो गए। एक ही जीन्स के लिए, एक ही ट्रेट्स के लिए दो तरह के हमको जीन्स मिल गए। तो ये क्या हो गया हमारा, एलील हो गया। एक ये क्या होता है, अगर हम ऐसे लिख दें वन सिंगल, ये जीन जीनोटाइप एलील। क्लियर है ना, कैपिटल टी स्मॉल टी जीन, सिर्फ कैपिटल टी सिर्फ स्मॉल टी जीन, ओनली कैपिटल टी ओनली स्मॉल टी जीन, बोथ कैपिटल टी स्मॉल टी जीनोटाइप, कैपिटल टी स्मॉल टी एंड इन अदर प्लेस कैपिटल टी एंड देन द स्मॉल टी, ऑल पॉसिबल जीन्स, ऑल पॉसिबल जेनेटिक पेयर्स फॉर द पर्टिकुलर कैरेक्टर्स आर नोन एज द एलील। एंड एज यू ऑल नो, इफ इट इज टॉल देन यू कैन से इट इज नॉट प्योर टॉल एंड इट इज ड्वार्फ। सो द वर्ड फिनोटाइप दैट यू ऑफन यूज फॉर द पर्टिकुलर जेनेटिक पेयर्स हैविंग डिफरेंट फॉर्म इज नोन एज द एलीलोमॉर्फ्स। सो एलीलोमॉर्फ्स इज द टर्म एसोसिएटेड विद द एलील। You can explain as allelomorphs as the different morphological form for the different allele, different morphological form for the different alleles in the particular specific traits that is known as the allelomorphs. For example, एक ही traits के लिए अलग अलग allelomorphs कैसे हो सकता है, ध्यान से सुनो। ये तो नोट समझ में आ गया ना, डिफिनेशन हो गया, डिस्कवरी किसने किया था। अभी एलिलोमॉर्फ्स वाला हमको लग रहा है तुमको प्रॉब्लम है भाई। अगर आपको प्रॉब्लम है तो आप क्या तो नहीं सकते हैं भाई, यूट्यूब पे उधर है, आप पता नहीं कब देख रहे हैं, दिन में देख रहे हैं, रात में देख रहे हैं, पॉज करके पता नहीं कब देख रहे हैं। तो यहाँ पे कॉन्सेप्ट आपको यही जानना है, एलील का कॉन्सेप्ट फिलहाल क्लियर कर दीजिए कि एक ही ट्रैक्स के लिए, चाहे वो टाल हो, चाहे हाइट हो, चाहे वो कलर हो, चाहे वेट हो, हमको डिफरेंट फॉर्म मिल सकता है जीनोटाइप का, कैपिटल टी स्मॉल टी। ये सब क्या हो गए, ये सब हो गए एलील। अब हमारा है एलीलोमॉर्फ्स के कॉन्सेप्ट पे। अगर हम फीनोटाइप की मैं बात करूं, फीनोटाइप की मैं बात करूं ना, तो हाइट के लिए भी बहुत सारे हाइट हो सकते हैं, जैसे टाल, ड्वार्फ, मीडियम हाइट, टाल ड्वार्फ मीडियम हाइट, ठीक है। साइज के लिए बिग स्मॉल मीडियम साइज, बिग स्मॉल मीडियम साइज। जेनेटिक्स में मीडियम साइज वाले ऑर्गेनिजम्स को हाइब्रिड बोलते हैं, और वो ऐसा नहीं है कि हमारी थिंकिंग के हिसाब से छोटे होते हैं टाल से। अगर कैपिटल टी स्मॉल टी वाला जो जीन है, ध्यान सुनो, अगर किसी का जीन जो है जेनेटिक पेयर कैपिटल टी है, ध्यान सुनेंगे, अगर किसी के कैपिटल टी है तो इसको टाल बोलेंगे, और इसको कैपिटल टी स्मॉल टी है तो जेनेटिक्स के लैंग्वेज में इसको हाइब्रिड टाल बोलेंगे। लेकिन दोनों के हाइट में रत्ती भर फर्क नहीं होगा। इसका हाइट जो अगर 6 फीट है, 6 फीट 5 इंच है, तो इसका 6 फीट 5 इंच ही होगा, 1 इंच कम नहीं होगा। क्योंकि मैंने बताया है कि जीन सिंगल ही इनफ होते हैं किसी के टालनेस या ड्वार्फनेस के लिए, सिंगल जीन इनफ होता है अगर वो डोमिनेंट है तो, ठीक है। यहाँ पे कैपिटल टी है इनफ, यही 6 फीट 5 इंच, यहाँ नहीं, ये देखिए ये कैपिटल टी है और ये कैपिटल टी है, यानी कि दोनों कैपिटल टी है, तो वो 13 फुट का नहीं हो जाएगा, ऐसा नहीं है, वो 6 फीट, क्योंकि एक ही जीन जो है पार्टिकुलर इंडिविजुअल के लिए इनफ होता है, ढेर सारे जीन में एक जीन, जीन पेयर में जरूर होते हैं लेकिन एक ही जीन इनफ होता है। क्लियर है ना। तो यहाँ पे हम आपको बताया कि ट्रेट्स में हमको डिफरेंट ट्रेट्स अगर मिल रहा है तो डिफरेंट मॉर्फोलॉजिकल ट्रेट्स फॉर द सिंगल फिनोटाइप्स, तो ये क्या हो जाएगा, एलीलोमॉर्फ्स। अगर इसके जीनोटाइप की मैं बात करूं तो इसके लिए कैपिटल टी कैपिटल स्मॉल टी और ये कैपिटल टी स्मॉल टी असाइन कर सकते हैं। और ये जो जेनेटिक पेयर्स डिफरेंट ट्रेट्स के लिए लिखा है, यही एलील होता है। तो आई होप आप समझ गए होंगे, जैसे जीनोटाइप फिनोटाइप होता है वैसे एलील एलीलोमॉर्फ होता है, लेकिन जीनोटाइप फिनोटाइप जेनेटिक पेयर्स और उसके ट्रेट्स से होता है, और ये डिफरेंट जेनेटिक पेयर्स और डिफरेंट फिनोटाइप्स के लिए होता है। अब देखो
अब हम ऐसा नहीं बोल सकते कि ये फिनोटाइप, ये एलिलोमार्फ्स है, बैक करके आप पॉइंट नोट कर सकते हैं। अब ऐसा नहीं बोल सकते कि ये एलिलोमार्फ्स है, टाल येलो बी, ये एलिलोमार्फ्स नहीं है। क्यों नहीं है? अभी देखो टाल क्या है, हाइट है, टाल क्या है, हाइट है, येलो क्या है, ये कलर है, और बिग क्या है, ये साइज है। तीनों के तीन अलग अलग एडजेक्टिव बन रहे हैं, तीनों के क्या है, तीन अलग अलग एडजेक्टिव बन रहे हैं। ये क्या है, हाइट है, ये क्या है, येलो है, और दूसरा क्या है, बिग है। ये तो वही बात हुई कि हम आपसे आलू, हम दुकानदार से आलू मांग रहे हैं कि आलू कितने रुपए किलो, तो कह रहा है गोभी इतने रुपए किलो। तो अगर हम पूछे कि तुम बड़े हो, तुम हाइट में बड़े हो, तो तुम्हारा भाई हाइट में कैसा, तुम कहोगे पीले पीला है वो, ऐसा तो बोल नहीं सकते। यानी कि हाइट के कंपेयर में दूसरा वाला भी हाइट ही हो। जैसे अगर ये टाल है तो ये ड्वार्फ हो, ये मीडियम हाइट हो, तब जाकर के हम बोलेंगे एलिलोमॉर्फ्स। आई होप आपको एलिलोमॉर्फ समझ में आ गया होगा। इसके लिए रिस्पेक्टेड जेनेटिक पेयर्स भी होंगे कुछ। जैसे टाल में हमको, टाल के प्रपोर्शन में हमको क्या मिलेगा, ड्वार्फ मिलेगा या हाइब्रिड मिलेगा, हाइब्रिड मिलेगा, ठीक है। तो ये टाल के प्रपोर्शन में क्या मिल गया, कैपिटल टी कैपिटल टी, स्मॉल टी स्मॉल टी, अब ये कैपिटल टी स्मॉल टी मिल गया। तो ये जो जेनेटिक पेयर्स मिले हैं, डिफरेंट फॉर्म ऑफ जेनेटिक पेयर्स, ये डिफरेंट फॉर्म ऑफ जीनोटाइप जो मिला है, जीन्स की जगह पे आप जीनोटाइप, यहाँ पे जीन्स लिखा है, जीन नहीं लिखा है, ये डिफरेंट फॉर्म ऑफ जो जीनोटाइप मिला है उसको हम बोलते हैं एलील। तो ये डिफरेंट फॉर्म 1 2 3, ये एलीलोमॉर्फ्स है, एलीलोमॉर्फ्स, और ये डिफरेंट फॉर्म जीन्स के डिफरेंट फॉर्म, ये एलील, और ये देखो ये टाल ड्वार्फ और हाइब्रिड टाल, ये सब किसके लिए हो रहा है, हाइट के लिए, कैपिटल टी कैपिटल टी कैपिटल टी स्मॉल टी कैपिटल टी स्मॉल टी, ये भी सब हाइट के असाइन कर रहा है। स्पेसिफिक पेयर्स होने चाहिए, स्पेसिफिक ट्रेड्स होना चाहिए, तो हमको मिलता है क्या, एक आइडिया मिलता है कि जीरो टाइप के डिफरेंट फॉर्म को तो एलील बोलते हैं, और उसके फीरो टाइप के डिफरेंट फॉर्म को क्या बोलेंगे, एलिलोमॉर्फ्स बोलेंगे। मॉर्फ मीन्स द मॉर्फोलॉजिकल फीचर्स ऑफ लिविंग थिंग। आई होप आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब कोई प्रॉब्लम है, वीडियो आप लास्ट तक देखिएगा, क्योंकि टर्मिनोलॉजी एक बार आप समझ गए ना, तो जीवन भर आपको जेनेटिक्स की चीजें कभी भी परेशान नहीं करेंगे, क्लियर ना। हर बार एलील आएगा, हर बार एलिलोमॉर्फ्स आएगा। अब हमारा बस क्या, हेटरोजाइगस और होमोजाइगस ट्रेंड, ठीक है। हेटरोजाइगस और होमोजाइगस को भी इसी वीडियो लेक्चर में समझा दे रहा था कि हम नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में क्रॉसेस शुरू कर सके, क्रॉस, ठीक है। होमोजाइगस और हेटरोजाइगस ट्रेंड्स को समझा रहे हैं। होमोजाइगस ट्रेंड्स पहले इसको समझिए, होमोजाइगस ट्रेंड्स क्या होगा, होमोजाइगस ट्रेंड्स सिमिलर अल्फाबेटिकल रिप्रेजेंटेशन, सिमिलर टाइप्स ऑफ, सिमिलर काइंड्स ऑफ अल्फाबेटिकल रिप्रेजेंटेशन फॉर द स्पेसिफिक ट्रेंड्स कॉल्ड एज द होमोजाइगस ट्रेंड्स और एली। सिमिलर फॉर्म ऑफ जीन्स ऑब्लिक एलील, यहां पे देखो होमोजाइगस एलील भी होता है, होमोजाइगस जीन भी होते हैं, ठीक है। होमोजाइगस एलील भी होता है, होमोजाइगस सिमिलर फॉर्म ऑफ जीन्स ऑब्लिक एलील फॉर स्पेसिफिक, फॉर स्पेसिफिक ट्रेड्स, सिमिलर फॉर्म ऑफ जीन्स ऑब्लिक एलील्स फॉर स्पेसिफिक ट्रेड्स इज नोन एज द होमोजाइगस ट्रेड्स। फॉर एग्जाम्पल कैपिटल टी स्मॉल टी स्मॉल टी, यहां पे देखो पहला जो है कैपिटल टी है, तो दूसरा भी कैपिटल टी होना चाहिए, अगर दूसरा स्मॉल टी हो जाएगा तो हेटरोजाइगस हो जाएगा। यानी कि सेकेंडली हम इसको डिफाइन करने जा रहे हैं, सेकेंडली हम हेटरोजाइगस को कैसे डिफाइन करेंगे, द डिफरेंट फॉर्म ऑफ, वही चीज, डिफरेंट फॉर्म ऑफ जीन्स ऑब्लिक एलील फॉर स्पेसिफिक ट्रेड्स, डिफरेंट फॉर्म ऑफ जीन्स और एलील्स फॉर स्पेसिफिक ट्रेड्स। फॉर एग्जाम्पल कैपिटल टी, तो दूसरा पता ही कैपिटल टी नहीं होना चाहिए, स्मॉल टी होना चाहिए,
कैपिटल बी है, दूसरा कतई कैपिटल बी नहीं होना चाहिए, स्मॉल बी होना चाहिए। कैपिटल एम है, दूसरा कैपिटल आर है, ये स्मॉल आर होना चाहिए। तो ये हमको क्या मिल गए, डिफरेंट फॉर्म मिल गए। इट मीन्स यहाँ क्या है, लिख सकते हैं वन कैपिटल एंड अदर स्मॉल, ऐसे ही कैपिटल एंड स्मॉल। सिमिलरली बोथ कैपिटल और बोथ स्मॉल, क्लियर है ना। ऐसे भी हो सकता है कैपिटल बी स्मॉल बी, स्मॉल बी कैपिटल आर स्मॉल आर स्मॉल। ये सब क्या है, ये सब एग्जांपल है होमोजाइगस एलील की, और ये सब क्या है, हेटरोजाइगस एलील की। क्लियर है, आई थिंक आपको होमोजाइगस और हेटरोजाइगस जीन जेनेटिक पेयर्स एलील एंड एलिलोमॉर्फ कैरेक्टर अच्छे से क्लियर हो गया। एलिलोमॉर्फ तो रिप्रेजेंट नहीं करेंगे हमेशा, अल्फाबेटिकल रिप्रेजेंटेशन पे होमोजाइगस और हेटरोजाइगस होता है। आई होप ये पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट समझ में आ गया होगा। अब ये लास्ट बच गया था डोमिनेंट ट्रेट्स और रिसेसिव ट्रेट्स, इसको भी समझा दे रहे हैं, ध्यान से सुनेंगे, ये पूरा नोट कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है। डोमिनेंट ट्रेट्स को और रिसेसिव ट्रेट्स को समझो। जैसे मान लो कि ये कोई लिविंग ऑर्गेनिजम्स है, ठीक है, ये कैसा है, रेड है। ये दूसरा कोई ऑर्गेनिजम्स है, यहां पे ये क्या है, ब्लू है, ठीक है, रेड है और ब्लू। हम नहीं समझ पा रहे हैं कि रेड के लिए कौन सा जेनेटिक पेयर हम इसके लिए अलॉट करें, कैपिटल आर आर अलॉट करें कि इसके लिए कैपिटल आर आर। देखो कैपिटल बी या स्मॉल बी हो सकता है, अगर ये कैपिटल बी एक बार कर दिया तो इसके लिए स्मॉल बी करना पड़ेगा। ऐसा नहीं कि इसके लिए आर यूज करेंगे इसके लिए बी यूज करेंगे। मैंने बोला जेनेटिक्स में ये रूल ही नहीं होता है कि किसी एक ही कैरेक्टर्स के लिए हम दो तरह का लेटर यूज करें, जो दो तरह के जीन्स आप यूज करेंगे, नहीं। अगर टाल है हाइट के लिए सबके लिए एक ही तरह का टी ही यूज करेंगे, चाहे कैपिटल टी यूज करें चाहे कैपिटल स्मॉल टी यूज करें, ठीक है। तो अभी दोनों के बीच में मान लो क्रॉस हो रहा है, यानी कि दोनों इसका पॉलन ग्रेन इस पे छिड़क दो चाहे इसका पॉलन ग्रेन इस पे छिड़क दो, क्लियर है ना, दोनों का पॉलन ग्रेन छिड़क दो। अगले जनरेशन में जो भी ऑफस्प्रिंग होगा, ऑफस्प्रिंग का कॉन्सेप्ट वीडियो नंबर वन में आपको क्लियर हो गया होगा। अगले जनरेशन में जो भी ऑफस्प्रिंग होगा उसका जो ट्रेट्स पेरेंट से मिलेगा, जो भी ट्रेट्स मैक्सिमम परसेंट जिस पेरेंट से मिलेगा उस पेरेंट्स को हम असाइन कर देंगे तुम डोमिनेंट हो आज के बाद, क्लियर है ना। सपोज दैट अगले जनरेशन में ब्लू मिल गया, बच्चा क्या मिल गया, ब्लू, यानी कि ये पेरेंट्स थे ये एफ वन जनरेशन, क्लियर है ना। अगले जनरेशन में जो भी कैरेक्टर्स पेरेंट जिस भी पेरेंट से मिलेगा उस पेरेंट्स को हम डोमिनेंट बोल देंगे। तो इस हिसाब से ये क्या हो गया, ब्लू डोमिनेंट, और इसके जेनेटिक पेयर को कैपिटल बी और तब इसके रिस्पेक्ट में इसको स्मॉल बी बोलेंगे। अब इसकी वैल्यू खत्म हो गई, अब इसको आर से नहीं, आर से तब बोलते जब ये डोमिनेंट होगा, जिसके लिए पहली बार असाइनमेंट हमने कर दिया, जैसे इसके लिए ये यूज कर दिया कैपिटल बी, तो इसके रिस्पेक्ट में इसको स्मॉल बी यूज करना पड़ेगा। तब इसके रिस्पेक्ट में क्या होगा, ये एक्सप्रेस नहीं हुआ तो ये हो गया रिसेसिव। तो यहां पे डोमिनेंट ट्रैट्स भी हो गया और डोमिनेंट एलील भी हो गए, ठीक है। तो यहां पे हम ये बात कर दें कि इसके लिए रिस्पॉन्सिबल जो जीन्स एक ही था कैपिटल बी, तो लिखेंगे कॉपी में डोमिनेंट के लिए, ये डोमिनेंट के लिए क्या लिखेंगे, ट्रैट्स दैट एक्सप्रेस इन नेक्स्ट जनरेशन कॉल्ड डोमिनेंट। अब इसके ऑपोजिट ट्रेट्स दैट कैन नॉट एक्सप्रेस इन नेक्स्ट जनरेशन इज नोन एज रिसेसिव। एक और बड़ी बात, डोमिनेंट ट्रेट्स में सिंगल जीन्स ही इनफ होता है और रिसेसिव ट्रेट्स में हमेशा पेयर्स होने चाहिए, यानी कि एक बात यहां पे आप लिख लीजिए कॉपी में, इट ऑलवेज रिप्रेजेंटेड
एज स्मॉल लेटर और ये इट ऑलवेज रिप्रेजेंटेड एज कैपिटल लेटर. डोमिनेंट ट्रेड्स हमेशा कैपिटल लेटर में और रिसेसिव ट्रेड्स हमेशा स्मॉल लेटर में यूज होते हैं. क्लियर है ना. अब नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में आपको बताया जाएगा कि क्रॉस क्या होते हैं और वो कितने टाइप्स के होते हैं. उसके बाद हमारा शुरू होगा मेंडल की थियरी, यानी कि हमारा एक्चुअल चैप्टर शुरू होगा. हालांकि चैप्टर ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, सब आएंगे एग्जाम में और किस वे से आएंगे ये मैं नहीं कह सकता, लेकिन ये आपको किसी भी ढंग से किसी भी तरीके से एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, जिसपे आपको पहले कॉन्सेप्ट ही क्लियर कर लेना है. और ये सब सारी चीजें कॉपी में होनी चाहिए, मस्ट है. ठीक है, इससे रिलेटेड नोट्स आपको मिल जाएगा.